सभी भाइयों का राम राम। मेरे सामने खिड़की पे एक बंदा, और मैं सोच रहा हूँ शक्ल दिखाए तो मैं उसकी शक्ल पे मुहूर्त फेरूं। गया, दिखा दिया मुहूर्त। तभी आते हैं दो बंदों का साउंड। शॉर्ट गन के बाद के मैं एक फ्लोर ऊपर चढ़ जाता हूँ। अब लेने लगता हूँ उनके लिए टिप्पी कि आए तो उनको मैं भरूं। I got supplies. तभी एक आया, इसको नॉक देने के बाद दूसरा बंदा रश कर देता है, तो दूसरे को भरा, Help! तभी तीसरे ने बस कर झुका दिया। तो इसी टाइम मुझे अपनी टीममेट की जरूरत पड़ी, तो मेरा टीममेट होता तो बच जाता है यहाँ पे। क्या अब एक लाइक एक सब्सक्राइब तो